ये जो कंप्लीट पीसी बिल्ड है 30,000 रुपीज का एक बजट गेमिंग पीसी बिल्ड है। सो खुश भाई इसमें हमने क्या क्या कंपोनेंट्स यूज किए हैं? फर्स्टली आप हमारे इधर से कोई भी गेमिंग पीसी बिल्ड करोगे तो आपको एक गेमिंग कीबोर्ड माउस कॉम्बो फ्री मिलेगा। इसमें प्रोसेसर है Ryzen 5 का 5500 प्रोसेसर है, गीगाबाइट का B450M के मदरबोर्ड आएगा, 16GB की 3200 मेगाहर्ट्ज की रैम आएगी, 512GB की XPG की NVMe SSD आएगी, नेक्स्ट्रॉन का RX 580 8GB VRAM वाला ग्राफिक कार्ड आएगा, डीपकूल का 550 वाट का पावर सप्लाई आएगा, 80+ ब्रॉन्ज सर्टिफाइड, 4 RGB फैन वाला आइस मास्टर का कैबिनेट आएगा। ये कंप्लीट सेटअप आपको जाएगा 30,000 का। तो गाइस अगर कोई पूरा सेटअप बाय करना रहेगा तो आज ही डिजिटल लेंस को जरूर कांटेक्ट कर सकते हो। खुश भाई का नंबर मैंने पिन कमेंट में दे दिया।